गाइस आज हम बारिश हुई है तो हम इस बारिश के अंदर इस क्यूब को सॉल्व करके दिखाएंगे। तो हम लोग मुझे बोले थे टुकड़े तो सॉल्व करना ही नहीं आता। चलो भाई अब बारिश हुई है और अब इतनी ठंडी हवा चल रही है ना भाई, तुम लोगों को बताना